क्या आप बिजली के बिल से परेशान हैं? मिलिए कलरबॉट स्टेला BLDC फैन से, जो स्टाइल और बचत दोनों देता है। B 5 स्टार रेटिंग के साथ 55% तक की बचत और इसकी 370 RPM की स्पीड देती है हर कोने में सुपर कूलिंग। इसका इंटेलिजेंट रिमोट आपको देता है बूस्ट, टाइमर और LED लाइट कंट्रोल, सब कुछ आपके हाथ में। रिवर्स मोड के साथ ये फ़ैन गर्मियों में कूल और सर्दियों में वार्म एयर सर्कुलेट करता है, यानी हर मौसम में आराम। और सबसे बेस्ट पार्ट, अगर आप अभी मेरे लिंक से खरीदते हैं तो आपको मिलेगा पूरे 58% का डिस्काउंट और 4 साल की वारंटी। देर मत कीजिए, डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर अभी क्लिक करें और अपनी बचत शुरू करें।